हेलो गाइस, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। आज हो गया यहाँ पे खूब बर्फ पे पड़ गई है। जा रहे बारी दो कैसे खड़े नलायकों की तरह। और मैं और मिहिर में हमें अलग बीमारी है। हम लोग जा रहे हैं नीचे लोगों की हेल्प करने। उनकी गाड़ियाँ फंसी हुई है। मेरे में दिमाग है, हाँ, इसमें नहीं है दिमाग, ये यहीं बैठा है अनपढ़। ये नहीं लोगों की हेल्प करते। लोगों की हेल्प अलग अलग प्रोफेशन में जुड़ना पड़ता है भाई, तुझे नहीं पता। मजे मत ले लोगों को जाकर किसी पिट के कोई आएगा। नहीं भाई, जरा काम कैसे चल रहा है? तो गाइस निकल गए हम लोग बर्फ लोगों की मदद करने। लोगों की गाड़ियाँ फंसी हुई है नीचे। हमने कहा ठीक है, थोड़ी बहुत मदद कराते हैं लोगों की, ऐसे सोशल सर्विस हो जाएगी। हाँ, खाना भी हो जाएगा। ऐसे अफशान सबको आज खाना खिला रहा है तो आज सॉर्टेड है। अरे क्या टूना टूट कर रखा है ये बीच उस पर। ठीक है छोड़ो गाइस। अब मैं अफशान क्या खिला रहा है? जो तू बोले भाई, तेरे से बढ़कर क्या कुछ। चल ठीक है, फिर बिरयानी खाते हैं आज। क्यों मिहिर, बिरयानी ठीक है ना? अपने को ऊपर वाला जो देगा वो खा लेंगे। हाँ। अरे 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 फक ब्रो, भाई यहाँ नहीं जा पाओ कहीं पर भी तुम लोग। जो तुम सोच रहे हो ना, भूल जाओ। अबे तो बहुत ज्यादा ही है, धंस जाओगे लिटरली। इसमें इतनी है वो। सारी जगह है एक्सप्लोर करने के लिए ना। हाँ। ठंडी नहीं लग रही लेकिन अच्छा ठंडी है। बट ठंडी है भी नहीं। जाइए एक बार, जरा मेरे अंदर जाइयो थोड़ा सा। मैं तो सकते हैं। अबे बहुत है बर्फ भाई, बहुत बर्फ है। अबे तुम दोनों चलेगा, मैं कब आऊँ? अबे अबे क्या डर है, आजा। देख अब तो क्या ही है, अब तो आ ही गए। अरे नहीं बच्चों दिया अभी नहीं। अभी ये कैसे पार करेगा? अबे भैंस, ये तो बहुत ज्यादा ही है भाई। वीडियो ले आ तुम। हाँ ले। अबे भाई बहुत ठंडा फक यार। बस अभी रुक जा, मैं व्लॉग करने दे, उसके बाद में लास्ट में सब करूंगा मैं तुम्हारे साथ। ठीक है, चल आगे चल। बस दिखाना था इनको। चलना रोड पे तो चल। अबे यहाँ से चलना, वहां से कहाँ जा रहा है? ठीक है, यहाँ से चल। चल। बर्फ ठंडा है लेकिन बहुत बहुत ठंडा है। तो गर्म होता है क्यों? अरे नहीं, मतलब बहुत ज्यादा ठंडा है। अबे तो बर्फ होती ठंडी है, कैसी बात कर रहा है अफशान? क्या हुआ है तेरे को? ठीक है, तू बीमार तो नहीं है? हाँ तो ऐसे ही होता है। दिल्ली से नहीं है ना। पर हमें क्या है, हम क्यों जा रहे हैं, मेरे को तो अभी तक समझ नहीं आया। क्या बीमारी है हमें? दुनिया अपनी बहन तो घर में बैठी है और हमें देखो। अरे मेरे पैरों में अंदर चली गई बर्फ। अबे मैं नहीं जा पाऊंगा इससे आगे भाई, अंदर जा रही है पैरों में बर्फ। चल फिर चल। हाँ अब क्या हुआ? अभी तक तो मुझे समझा रहा था। अबे यार क्या ही है ये, गलत ही आए। तो गाइस बस हम निकले तो थे, थोड़ा बहुत बकचोदी करनी थी, कर ली बस। खाना वाले निकले थे, खाने भी नहीं मिला क्योंकि रेस्टोरेंट सारे बंद है शायद। तो सॉर्टेड अब कुछ है तो नहीं ज़्यादा। पता नहीं कैसे गाड़ी चला रहा है बर्फ में, कोई अकल वकल नहीं है। वहाँ सारे लोग फंसे हुए हैं। गाली आज के बाद मत दे दियो। गाइस बस मीर के अंदर थोड़ा कीड़ा था तो ये पहुंच गया वहाँ तक, बर्फ के बीच में से निकल के। कोई इतना है नहीं, मतलब यार बर्फ ये लगा लो, ये मेरा पैर और इतनी बर्फ है, ये हिसाब है। इतनी गोटों तक बर्फ है। ठीक है, शाबाश, दे कैंडिड पोज। हो फक ब्रो, जूतों में अंदर तक गई भाई, पूरा पैर वैर सब क्या करता है, पूरे पैर वैर जम चुके हैं। हालत बहुत ज़्यादा ही ख़राब है। हम आए थे, लोगों की गाड़ियाँ फंसी हुई थी, हमने सोचा लोगों की हेल्प करते हैं, गाड़ियाँ निकलवाते हैं। पर ठीक है, अपनी गाड़ियाँ अपनी गरारी लग जाएगी। अपनी गरारी अटक गई ना फिर तो हो गया काम, कुछ भी नहीं होगा। और सोया नहीं मैं, रात भर आँखें बहुत सूज रही हैं क्योंकि नींद ही नहीं आई। आज काम पे जाना था सुबह, तो काम पे भी नहीं इसलिए जा पाया, मना करना पड़ा क्योंकि इतनी बर्फ़ है। हालत ही बहुत ख़राब है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी हुई है। तो मना ही कर दिया कि नहीं आज से नहीं हो, आज तो नहीं हो पाएगा। तो जितने मेरे घर पे हैं सब ने ही, मतलब ऑलमोस्ट सब ने ही, साथ में क्या कह रहा हूँ, सब ने ही मना
मना कर दिया कि काम में तो बढ़िया समय छुट्टी ले लिया। और हिमांशु जैसे सिक्योरिटी करता है, पता ही होगा जो लोग ब्लॉग देखते हैं, सिक्योरिटी की जॉब करता है। तो ये सीन है कि हाँ वो सुबह उसकी 6 बजे की शिफ्ट थी, 5 बजे घर से निकला और मतलब हमें लगा था चल यहाँ पर थोड़ी बहुत बर्फ़ है, यहाँ तो ठीक है चल जाए काम। पर जब वो हाईवे पे पहुंचा ना तो हमें पता नहीं था हाईवे पे बर्फ़ होगी। तो उसका फ़ोन आया 15 मिनट बाद ही कि भाई ये हाईवे तक पे इतनी बर्फ़ है तो मैं वापस आ रहा हूँ। तो इसलिए उसको भी वापस आना पड़ा, वो भी शिफ्ट पे नहीं गया, सारे घर पे ही हैं। कुछ कहना चाहेगा भाई? नहीं ऐसे तो होता है, ये तो स्कीम में ही होता है भाई, स्कीम में ही था जब नीचे आए थे। हाँ जी सर। अबे आंखों पे पड़ रही है बर्फ यार, आंखें भी नहीं खुल रही ढंग से। थोड़ा व्लॉग के लिए कंटेंट दो सर। मार मार मार, मोटा सा गोला बना के मार। बाद में मेरे को क्यों लेता भाई तेरे को ही लेना पड़ता है ना, कुछ करता है नहीं तू व्लॉग में। मैं मम्मी को प्रॉमिस कर गया था सब गंदी हरकतें नहीं करूंगा। अच्छा भाई मेरा हाथ लाल हो गए। भाई एक फोटो ले मेरे को इतनी ज़्यादा बर्फ़ थी, जूते में अंदर तक घुस गई है। पैर तो जाम ही हो गया, हाथ वाथ तो भाई सब चलने बंद हो गए, आंसू पासू निकल रहे, इतनी ठंड है। चल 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 मुझे लगा था थोड़ी देर हम और बर्फ़ में बैठेंगे, मस्ती वस्ती करेंगे, पर नहीं ये पॉसिबल ही नहीं था। पैरों में बर्फ़ जम चुकी है बहुत बुरी तरीके से, घर हमें आना पड़ा। तो ये वीडियो पसंद आई, छोटी सी बनाई थी, मतलब एकदम से इतनी बर्फ़ पड़ गई तो भाई मैंने तो पहली बार देखी कनाडा में इतनी बर्फ़। तो मैं जाके एक बार व्लॉग बनाई आया, तो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। मिलता हूँ अगले व्लॉग में, बाय।